अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं जाजिब, आप देख रहे हैं टेक वीडियो रिव्यूज़। आज जिस चीज़ का रिव्यू आप लोगों के लिए मैं लेकर आया हूं वो है स्टील सीरीज़ का एपेक्स 7 TKL कीबोर्ड। ये एक फुली मैकेनिकल कीबोर्ड है और ये मैंने यूके से इंपोर्ट करा है। इस कीबोर्ड की पाकिस्तानी रुपीस में कीमत है तकरीबन 26,000 रुपीज़। पाकिस्तान भर में भी ये कीबोर्ड अवेलेबल है 26,000 रुपये में। एक बहुत ही अच्छा मैकेनिकल कीबोर्ड है ये, और दुनिया भर में नंबर 1 जो कीबोर्ड की कंपनी मानी जाती है वो स्टील सीरीज़ है। स्टील सीरीज़ एक बहुत ही बेहतरीन कंपनी है। ये एक TKL कीबोर्ड है विदाउट नंपैड, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट कीज़ के साथ। फुली मैकेनिकल कीबोर्ड है तो इसको आप अपनी मर्ज़ी से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। हर कीज़ को अपनी मर्ज़ी के हिसाब से आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं इसके अंदर। वैसे तो हर कंपनी के कीबोर्ड बहुत से कलर्स के मैकेनिकल स्विचेस के साथ आते हैं, मगर मुझे जो पर्सनली पसंद है वो रेड स्विचेस के साथ पसंद है। जो इसके कीज़ का साउंड फंक्शन है वो रेड कीज़ के साथ है। ब्लू जो कीज़ होती हैं वो भी बहुत अच्छी होती हैं, उनका साउंड भी बहुत अच्छा होता है, मगर रेड कीज़ का बहुत ही डिसेंट साउंड होता है। बाकी अपने बॉक्स पे यहाँ पे स्टील सीरीज़ ने मेंशन करा है इसका मॉडल नंबर। बाकी इन्होंने यहाँ पे मेंशन करा है नीचे कि ये कीबोर्ड PC के साथ, मैक के साथ, Xbox One के साथ और PS4 के साथ कॉम्पेटेबल है। तो आज करेंगे हम इस स्टील सीरीज़ एपेक्स 7 TKL कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग और रिव्यू, और देखते हैं कि इसके क्या क्या फंक्शंस हैं। तो चलें स्टार्ट करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। जी फ्रेंड्स, तो यह है स्टील सीरीज़ एपेक्स 7 मैकेनिकल कीबोर्ड। अनबॉक्स करते हैं इसको। ये लें जी, देखते हैं इस बॉक्स के अंदर क्या क्या मिलता है हमको। ये है हमारा कीबोर्ड। ये अनबॉक्सिंग करते हुए मेरी उंगली लग गई, तो आई थिंक एक 1 की निकल गई है इसकी, तो इसको लगा देता हूँ मैं अभी। और इसके अंदर आई थिंक केबल है इसकी। ये देख सकते हैं आप। जी, तो ये देख सकते हैं आप, काफ़ी अच्छी क्वालिटी का कीबोर्ड है ये। बहुत ज़्यादा हार्ड मटेरियल है इसका। केबल वायर आप देख सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा जो है थिक इस्तेमाल करी गई है इसके अंदर। बहुत अच्छी जो है इसकी केबल की क्वालिटी है।
और ड्यूल यूएसबी है इसके अंदर, ड्यूल यूएसबी मोड है। एक जो है ये कीबोर्ड के लिए है जो कि कीबोर्ड को जो करंट सप्लाई करेगी, और दूसरी जो यूएसबी है ये आई थिंक इसके मल्टीमीडिया के लिए, यानी कि जो जितना भी मल्टीमीडिया कंट्रोल होगा, मल्टीमीडिया के जितने भी फंक्शंस हैं इसके अंदर वो दूसरी यूएसबी से कंट्रोल होंगे। यहाँ पे एक यूएसबी पोर्ट दी हुई है इन्होंने, और ये जो है इसकी ओएलईडी डिस्प्ले स्क्रीन है। जितने भी फंक्शंस होंगे जो एक बार सॉफ्टवेयर से सेट कर दिए जाएंगे, बार बार तो ज़ाहिर है सॉफ्टवेयर ओपन करके इसका सेटिंग नहीं करी जा सकती, तो एक बार जो भी प्रोफाइल सेट कर दी जाएंगी सॉफ्टवेयर में, उसके बाद जितनी भी सेटिंग्स हमें करनी होगी तमाम उसके डिस्प्ले ओएलईडी डिस्प्ले स्क्रीन के अंदर आ रहे होंगे, और इन बटन्स के ज़रिए हम उनको कंट्रोल कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी क्वालिटी का कीबोर्ड है ये। और देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या है। ये देखें जी, इसका जो पैड है बहुत ही अच्छी क्वालिटी का पैड है, और बहुत सॉफ्ट है ये पैड, इसका बहुत ज़्यादा सॉफ्ट पैड है। ये जो है इसके साथ यहाँ पे मैग्नेट्स लगे हुए हैं इसके अंदर, तो ये इस तरह से जैसे ही आप रखेंगे तो इसके साथ ऐसे चिपक जाएगा ये, और ऐसे इसको निकाल सकते हैं। बस ये इसकी यूज़र मैनुअल है। तो चलें इसको करते हैं साइड में, और देखते हैं कीबोर्ड को ऑन करके कि किस तरह के फंक्शंस हैं इसके, किस तरह का कीबोर्ड है ये। चलें जी, कनेक्ट कर लिया हमने इसको अपने कंप्यूटर के साथ। स्टार्ट करते हैं इसका सॉफ्टवेयर। ये इस कीबोर्ड का सॉफ्टवेयर है, देख सकते हैं आप इसमें साइड में जो मेन्यू आ रहे हैं, बहुत सारे फंक्शंस हैं इसके अंदर। यहाँ ऊपर भी आप देख सकते हैं इसके सारे फंक्शंस आ रहे हैं, एप्लीकेशंस के, लाइब्रेरीज के। चलिए जी, सबसे पहले हम क्लिक करते हैं कीबोर्ड की सेटिंग पे। ये देख सकते हैं आप, यहाँ इसकी तमाम सेटिंग्स अवेलेबल हैं। बाय डिफ़ॉल्ट ये 5 प्रोफाइल्स बनी हैं इसके अंदर, इसकी कीज़ की कॉन्फ़िगरेशन की। एक एक करके सारी प्रोफाइल्स को चेक करते हैं हम। ये फर्स्ट करिए चेक। ये हमारी सेकंड प्रोफाइल है। ये थर्ड है। फोर्थ प्रोफाइल ये आ गई हमारी, और फिफ्थ ये आ गई। देख सकते हैं आप कि जो मैं कंप्यूटर में चेंजिंग कर रहा हूँ लाइव, वो नीचे कीबोर्ड में चेंजिंग्स हो रही हैं। तमाम कीज़ को अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं हम यहाँ पर। ये आप देख सकते हैं नीचे ये तमाम इसकी कीज़ आ रही हैं कीबोर्ड की, ऑल कीज़ यहाँ पे शो हो रही हैं। इसको अपनी मर्ज़ी से हम कस्टमाइज़ कर सकते हैं। ड्रॉप डाउन मेन्यू में अगर हम जाते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फंक्शन कीज़ होने, स्टैंडर्ड है। सबसे पहले हम फंक्शन कीज़ में जाते हैं, ये तमाम फंक्शन कीज़ आ गई हमारी। स्टैंडर्ड में जाते हैं, ये तमाम कीज़ हमारी स्टैंडर्ड आ गई। इसके बाद नम पैड पर हम क्लिक करते हैं। ये देखें, ये नम पैड की जो कीज़ हैं, ये नम पैड की कीज़ आ गई यहाँ पे। ये ऑल कीज़ आ गई। जिस की को चाहें हम यहाँ से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। ये लाइव ऑप्शन है यहाँ पर इसका। मेटा बाइंडिंग्स के अंदर आएंगे, यहाँ से भी हम इसको एक्टिव डीएक्टिव कर सकते हैं। जिस की को चाहे लॉक कर दें, जिसको चाहे अनलॉक कर दें। एलिमिनेशन के अंदर जाएंगे यहाँ पर हम, यहाँ से हम इस ऑप्शन से
किसी भी की को कस्टमाइज़ कर सकते हैं। जिस की लाइट्स हमें जैसी करनी है वैसी हम कर सकते हैं यहाँ से। इसके लिए हमें प्रोफाइल जनरेट करनी पड़ेगी अपनी। इन प्रोफाइल्स पे भी कर सकते हैं, मगर बेहतर ये है हम यहाँ पे न्यू प्रोफाइल एक जनरेट कर लेते हैं। माई स्टाइल के नाम से हम यहाँ पे बना लेते हैं एक नई प्रोफाइल, सेव कर लेते हैं इसको। अब देखें यहाँ पे ये माई स्टाइल के नाम से आ गई प्रोफाइल। अब इस प्रोफाइल पे हम अपनी मर्ज़ी से इसकी कीज़ की सेटिंग कर सकते हैं। सिंगल कलर पहले सेलेक्ट करते हैं। सिंगल मतलब पूरे कीबोर्ड में एक ही कलर हर कीज़ पे आ रहा होगा। ये देखें यहाँ पे हम क्लिक करके इसके कलर को चेंज कर सकते हैं। ब्लू कलर ले लेते हैं। ठीक है, अब मैं अगर चाह रहा हूँ ये टॉप पे जो इसकी फंक्शंस कीज़ हैं इसको चेंज करना, तो इनको सेलेक्ट कर लिया माउस से और हम चाह रहे हैं रेड कर दें, तो ये देखें रेड हो गई यहाँ पर ये कीज़। इसी तरह इसकी मैक्रोस कीज़ हैं, इनको सेलेक्ट कर लेते हैं। मैक्रोस कीज़ का कलर यहाँ से चेंज कर देते हैं। देखें, विंडो की को सेलेक्ट करते हैं, विंडो की का कलर चेंज कर देते हैं। यानी कि हम हर की को अपनी मर्ज़ी के हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। यहाँ पे अपनी मर्ज़ी के हिसाब से जैसे आप चाहें कर सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन ऑप्शंस हैं इसके अंदर। जो लाइटिंग्स हैं उसकी स्पीड को आप बढ़ा सकते हैं। नीचे देखें ये इसकी इनकी स्पीड्स आ रही हैं। यहाँ पे जो लाइट्स हैं उसकी स्पीड्स को हम चेंज कर सकते हैं। फर्दर और भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं इसके अंदर। फुली कस्टमाइज है ये कीबोर्ड। OLED का जो डिस्प्ले है उसकी तमाम सेटिंग्स यहाँ पे मौजूद हैं। इसकी यहाँ पर जाते हैं हम, ये देखें यहाँ पे इसकी OLED डिस्प्ले स्क्रीन आ रही है। इस पर हम क्लिक करते हैं तो ये OLED जो डिस्प्ले स्क्रीन है इसकी तमाम सेटिंग्स हो गई। यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर मैं यहाँ पे कोई चेंजिंग करता हूँ स्क्रीन के अंदर तो आप लाइव प्रीव्यू नीचे देख सकते हैं उसका। इन्वर्ट करा तो देखें इन्वर्ट के ऊपर LCD इस तरह की हो गई। दोबारा से इन्वर्ट करेंगे तो दोबारा से वैसे ही हो गई ब्लैक। कुछ इसमें हम ड्रॉ करेंगे अगर पेंसिल से तो ये देखें इस तरह से आप ड्रॉ कर सकते हैं। वहाँ पे लाइव प्रीव्यू आप देख सकते हैं नीचे। यानी कि किसी भी तरह का टेक्सचर, कोई नाम लिखना हो, कोई टेक्स्ट लिखना हो, तो यहाँ से हम इजीली सेट कर सकते हैं इसकी डिस्प्ले को। इसके अलावा अपलोड फ्रॉम फाइल, अगर आप ये स्टील सीरीज़ का जो लोगो आ रहा है इसकी जगह कोई अपना लोगो लगाना चाह रहे हैं, अपनी कोई तस्वीर लगाना चाह रहे हैं, तो यहाँ पे आप ब्राउज़ करके लगा सकते हैं। डन कर देते हैं यहाँ से इसको। फुली मैकेनिकल कीबोर्ड है ये। हर की को अपनी मर्ज़ी से आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। जी, तो देख सकते हैं आप जो भी इसकी सेटिंग्स हैं कीबोर्ड की, चाहे OLED स्क्रीन जो डिस्प्ले स्क्रीन है उसकी सेटिंग्स हो, चाहे लाइटिंग की सेटिंग्स हो, वो सारी सेटिंग्स हम यहाँ से इजीली कर सकते हैं। जी फ्रेंड्स, तो कैसी लगी आपको इस स्टील सीरीज़ Apex 7 TKL कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग? प्लीज़ कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर अब तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हर वीडियोज़ की नोटिफिकेशंस आपको मिल सकें। शुक्रिया।